ये सिल्वर प्ले बटन होगा। और अभी हम लोग इसको खोलेंगे और ये इस बच्चे का मेहनत है और आप लोग सबका ये सिल्वर प्ले आएगा। शायद पूर्णिया में ये सबसे कम उम्र का बच्चा होगा जिसका सिल्वर प्ले आया होगा और हमें उम्मीद है कि एपिक्सा का हर एक बच्चा के घर में डायमंड प्ले बटन हो। आई बात समझ में? वैसा हम लोग दिन ला रहे हैं, वैसा आ गया है। तो अर्जुन शर्मा के लिए जोरदार ताली। अभी अनबॉक्स करके देखते हैं। देखो सिल्वर प्ले बटन है, ये प्रतीक है इस बच्चे का मेहनत का और दिन रात मेहनत करके शॉर्ट्स वीडियो बना बना करके आज ये किताब को ये जीते हैं। इसका वैल्यू अमूल्य है, कोई प्राइस नहीं है, कोई वैल्यूएशन नहीं है। अवार्ड प्राइस अवार्ड जो भी होता है ये अमूल्य होता है, इसका कोई मूल्य नहीं होता है। तो चलिए हम लोग इसको एक बार खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर में क्या निकलता है। तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहले इसके अंदर में एक यहाँ पे नाम लिखा हुआ है इनका और यहाँ पे सीईओ यूट्यूब का सुशैन व शिकी। आप फॉर्मर नाम जानते ही हो, शिकी नाम है। और ये इनका एक कागज है जो वैसे भी आप कभी पढ़ते नहीं। और एक ये भी है, इसको आप चाय में मिलाकर पी सकते हो। एंड अब निकालते हैं सबसे प्यारा सा बटन। ये तो सिल्वर प्ले बटन लेकर के आया है और यूं ही आप अपेक्षा का नाम रोशन करें। और आप जूम करके देखिए अर्जुन शर्मा यहाँ पे XY3 यहाँ पे लिखा हुआ है। ये सिल्वर प्ले बटन हर एक एपेक्सियन स्टूडेंट के घर में लगा होगा। ये मेहनत का अवार्ड है, ये कर्म का अवार्ड है। दिन रात जब ये एक करके ये बच्चा ये अवार्ड लाया है तो शायद इसको भी अभी सपना से कम नहीं लग रहा होगा कि आज इसके हाथ में सिल्वर प्ले बटन है। और ये आपका मेहनत है, मेरा कोई मेहनत नहीं है। मेहनत स्टूडेंट ही कर, टीचर का काम क्या है? बच्चों में एक आग लगाना, मेहनत करने के प्रति हौसला अफजाई करना। हम लोग बच्चों को प्रोसीड करते हैं। मेहनत और चलना तो विद्यार्थी को ही होता है अपने पथ पर। इसीलिए ना एक घर में लोग, एक घर के दो बच्चे में एक बच्चे डीएम बन जाते हैं, एक चोर बन जाता है। अगर माँ बाप ही सब कुछ कर पाते तो सब लोग सफल हो जाते। बच्चे में भी प्रतिभा होनी चाहिए, तब वो आगे सफल होते हैं। तो आप सब ये देख सकते हैं और ये इनका अवार्ड है। ये पूरे एपिक्सियन ग्रुप का अवार्ड है, क्योंकि काम कोई नहीं करेगा तो उसका नाम सभी का होगा। और ये सबका ब्लेसिंग है कि आपको यहाँ मिला ये चीज। और ये चौथा या पांचवा ऐसा स्टूडेंट होंगे जिनको ये मिला है। अपने पास एक से एक धुरंधर है जिनका अभी गोल्डन प्ले बटन आने वाला है। और ऐसे ऐसे फेसबुकर हैं जिसका मिलियंस में फॉलोवर है। और इसी तरह आप आते रहिए और आप हमारे सभी भाई बहन को क्या बताना चाहते हैं इसको अपने हाथ में रखिए। ये आपका मेहनत है। क्या कहना चाहते हैं इन लोगों को आप जरूर कहिए। आप प्लीज इसको आप यहाँ पर फुल कॉन्फिडेंस में आप इन लोगों को क्या बताना चाहते हैं बताइए। मैं इन लोगों को यही कहना चाहूंगा कि जो भी काम करे पूरे लगन के साथ करे। यदि पढ़ना है तो लगन के साथ पढ़ना है। यदि यूट्यूब में है या कोई सोशल मीडिया किसी भी प्लेटफॉर्म में काम करना है तो दिल से करेंगे, नाम का क्यों करें। जब पढ़ना ही है तो पढ़ेंगे, यूट्यूब में काम करना है तो करेंगे, नहीं करना है तो नहीं करेंगे, घर में बैठे रहेंगे। मेरा यही करना है। और मैंने जब सोचा और शुरू में जब मैंने यहाँ पे काम किया यूट्यूब में 2 साल तक मुझे सक्सेस नहीं मिली थी। मैंने पहले भी बहुत सारे यूट्यूब चैनल बनाया, लगभग 20 से भी ज्यादा। उन सब में मुझे सक्सेस नहीं मिली, लेकिन अंततः मैंने 1 जनवरी 2022 को न्यू चैनल स्टार्ट किया, सबको डिलीट कर दिया। और इसमें मैंने कंसिस्टेंसी के साथ लगातार 2 महीना काम किया और पिछला जो नॉलेज था उसको मैंने इस पे यूज किया और मुझे सक्सेस मिली। और देख ही रहे हैं आप लोग कि उसका सक्सेस का अवार्ड आपके सामने है। अब जो है सब मेरे साथ फोटो लेता है, मैं हम अपना स्टूडेंट के साथ